Now, today first we will cover what is our new syllabus, okay, and what the requirements are. So, first is this is CA intermediate. Earlier we used the short form IPCC, now name is intermediate. Name is not new, old name was intermediate only, clear? So, name was intermediate only. So, foundation, inter, final, old name was this only. Okay, foundation later on name changed P1. Okay, prior to that it was entrance, then foundation, then P1, then CPT, again foundation. Intermediate it was IPCC, IPC, now intermediate. So, more or less name remains. Okay, so now it is intermediate, not integrated, clear? So, CA intermediate, we have two groups, one is group 1 and other is group 2. Group 1 you have 4 papers and group 2 also you have 4 papers. So, group 1, one is accounting, paper number 1, paper number 2 law, paper number 3 costing, actually we use the word, and management accounting, and fourth is taxation. Taxation, one is direct tax and indirect tax, direct tax and indirect tax. Okay. And when we are in group 2, here it is advanced accounting, second is auditing, third is now financial management, financial and business economic, environment. And fourth is, that is we use the word IT and strategic management. Okay. All are 100-100 marks, all are 100, okay. Now, content has been increased. Some syllabus reshuffling they have done.
reshuffling they have done. So, reshuffling means some are out from the syllabus and some are in the syllabus. Okay? Every 5 years this type of reshuffling is there. So, 5 years, 6 years, 7 years, but always some reshuffling is there. It is common always. And this is interesting that suppose new syllabus came and again a committee will be formed, what should be the further new syllabus? Got it? This is the means you can say strategy to keep always updated. What new things happening around globally, they keep themselves update and transfer to syllabus. Okay? So, this is one big plus point. So, always new qualified, new outcomes are better than old. Okay, samjhe? Dhyan se. So, accounting, law, cost and management, taxation, advanced accounting, auditing, and minimum 40%, aggregate 50%. Group wise you also you can clear, combined also you can clear, doing both group at a time. Plus point is surplus marks of one group is transferred to other group, or other group surplus marks transferred to first group. Okay? Vice versa. So, number of times one group percentage short, but due to set off exam is clear. Okay? So, vapas. So, name given costing, but content is this only. So, clear? So, four papers. Law is theory, auditing is theory, ITSM also theory, some portion of practical is there. Okay. And theory means writing speed, content, proper content, presentation, everything is required. Okay? I think okay. So, first you write down syllabus of group 1 accounting. Accounting syllabus. Okay. So, what happens? Two, four topics plus minus system is there. It is not that totally changed. Some changes are there. So, what the syllabus is that you write down. And other interesting is even declaration of the syllabus at least 5 times they have changed. So, our requirement is what is the syllabus
नाउ, अभी क्या है, कल का बात नहीं है, ठीक है. व्हाट इज द करेंट स्टेटस, सो वी आर राइटिंग द करेंट स्टेटस. व्हाट इज द सिलेबस नाउ, क्लियर. सो राइट डाउन, वन, आई एम चेंजिंग द ऑर्डर फॉर सिंप्लिसिटी. ओके, राइट डाउन इंश्योरेंस क्लेम्स, टू इन्वेस्टमेंट्स, थ्री हायर परचेज एंड इंस्टॉलमेंट्स. मैंने ये एकदम फ्रेश है, अभी वाला एकदम है, ठीक है. चेंज होने के बाद अभी क्या है, करेंट. फोर डिपार्टमेंटल अकाउंटिंग, फाइव ब्रांच अकाउंटिंग, ये डिपार्टमेंटल एंड ब्रांच. अर्लियर इट वॉज इन ग्रुप टू, क्यों डाला था ग्रुप टू में किसी को नहीं मालूम. पढ़ ले, सपोज कंपनी अकाउंट्स, फॉर्मेट अकाउंटिंग, ठीक है, समझ में आता है. वहां पे ब्रांच डिपार्टमेंटल डालने का क्या था, लेकिन कोई बात नहीं, फिर इसमें डाल दिया, ठीक है. सिंगल एंट्री, पार्टनरशिप, डिसोल्यूशन, पीसमील डिस्ट्रीब्यूशन, अमलगमेशन, कन्वर्शन इनटू कंपनी, सेल टू अ कंपनी एंड LLP. कंपनी प्रॉफिट एंड लॉस एंड बैलेंस शीट, मैनेजेरियल रेमुनरेशन, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 22, अकाउंटिंग फॉर टैक्सेस, इन दिस इटसेल्फ कैश फ्लो स्टेटमेंट, प्री एंड पोस्ट इनकॉर्पोरेशन, बोनस इशू, राइट इशू, रिडेम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स, रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर्स, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, 12, 13,
16, 17 and 22 is here also. And 15th you write down. Ind AS. Ind AS. In bracket. IFRS. Converted standards. Okay. So this is your new syllabus. This can be as a topic, cash flow statement, means fund flow, cash flow. So cash flow statement. Okay. So there is change in accounting standards also. 6 gayab ho gaya, kahan chala gaya? 10 mein. 7 isme nahi hai. 8 already shifted to 26. 9 is not there. Okay. So again, so accounting standard in group 1, again you have accounting standard in group 2. Okay. Iske andar mein theory bhi aata hai, practical bhi aata hai. Accounting standard kya hai? Accounting ka jab treatment hota hai, jaise fixed asset aap treatment karte ho na, कैसे करते हो, क्यों करते हो, ऐसा क्यों करते हो, कहां लिखा हुआ है, तो हम लोग बोलते हैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में लिखा हुआ है. कैसे समझे? तो प्रैक्टिकल भी है ना. ठीक है. वेयर एवर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एप्लीकेबल वी हैव टू अप्लाई. जैसे देखो AS 22 है, यहां पर कंपनी अकाउंट्स में हम लोग ट्रीटमेंट करेंगे, डेफर टैक्स. ठीक है, ट्रीटमेंट है, इंटरेस्टिंग चीज है ये सब. ठीक है, ये नया आया है. 17, 16 पहले ग्रुप 1 में नहीं था, आ गया. 16 क्या है? बोरोइंग कॉस्ट. 17 क्या है? सेगमेंटल रिपोर्टिंग. 22 अकाउंटिंग फॉर टैक्सेस. सो अगेन, सो आवर ऑब्जेक्ट इज टू कवर 1 by 1. हम लोग सब कवर करेंगे. और आवर कवरेज विल बी इन सच अ वे दैट इफ यू डू इट प्रॉपरली लेट देम आस्क यू नो द आंसर. मैंने आप प्रैक्टिस अगर कर लेते हो अच्छा से तो आपका काम हो जाएगा. ठीक है, अगर आप कर लेते हो तो आपका काम हो जाएगा. ओके. So, exam one or two term, both syllabus going on, IPCC also, new also, but after one two term, what they will do, old comes to end. एंड वो खत्म हो जाएगा, तो खाली नया बचेगा. ठीक है, आवर कवरेज विल बी बेस्ड ऑन सिलेबस, बेस्ड ऑन सिलेबस. जैसे मान लीजिए टॉपिक है इंश्योरेंस क्लेम,
So, that is in both the sides. So, it is similar. It is similar. Okay? So, today we will cover one topic. Anyone preference or no problem? Okay. So, today we will be doing that one serial number one, what we have written? Insurance claims. So, write down heading. Insurance claims. So, in accounts, our topic is insurance claims. Okay. Importance of the topic is you can expect one question confirm. Confirm in the sense question may be of 16 marks, may be of 12 marks, may be of 8 marks, may be of 5 marks or 4 marks, 6 also possible. But be sure one question will come. Theek hai? Confidence kaise aayega? How confidence will come? अगर आप किसी टॉपिक को अच्छा से कंप्लीट इन ऑल रिस्पेक्ट जानते हो तो आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा. बट आप सिलेक्टिव स्टडी करोगे छाट छाट के तो क्या होगा, नंबर भी वैसे ही होगा, आपको भी वहां छाटेगा जब नंबर आ जाए. ठीक है. तो आंसर है डू इट प्रॉपरली. प्रोफेशनल लाइन में फाकीबाजी नहीं चलेगा. ठीक है. कॉपी जाता है और कोई ऑप्शन नहीं है. ठीक है. सो व्हेनेवर क्वेश्चन इज ऑन इंश्योरेंस क्लेम, फर्स्ट वी चेक प्रॉब्लम इज बेस्ड ऑन loss of stock or loss of profit, loss of stock or loss of profit. So, either your problem is based on loss of stock or it is loss of profit. Third situation is other. What is other? That is profit policy. That is profit policy amount. ठीक है. Profit or stock policy amount. Stock policy amount meaning क्या है? आप पहले पॉलिसी लोगे, बाद में ना क्लेम आएगा. आप पॉलिसी लिए कुछ नहीं हुआ, कोई क्लेम होगा नहीं. तो ये है क्लेम का नहीं, हमको कितना का पॉलिसी लेना चाहिए. आपके पास अगर 1 लाख रुपया का स्टॉक है तो आप 1 लाख का पॉलिसी लो, 10 लाख का स्टॉक है तो 10 लाख का पॉलिसी लो. क्लियर. तो आपके पास अगर ज्यादा स्टॉक है तो ज्यादा का पॉलिसी लो. अभी जितना स्टॉक है उसका लेना है ना, कितना स्टॉक रहेगा उसका लेना है. नहीं, आपके पास कितना का स्टॉक रहने का चांस है? आग अभी लगाए ना, बाद में लगेगा. ठीक है. तो ये सब कैसे ठीक होगा?
सोचने का तरीका ठीक कैसे होगा, उसके लिए जरूरत है प्रेजेंट रहना, तब ना सही सोचेंगे। जब सही सोचेंगे, सही पढ़ेंगे, आंसर भी सही वाला आएगा। पॉलिसी आज लेंगे लेकिन इवेंट बाद में हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। पॉलिसी लिए 2 लाख का, जिस दिन आग लगा स्टॉक है 5 लाख का, देगा 5 लाख? नहीं। तो हम लोग को प्रॉपर कवरेज लेना होगा, जिसको बोलते हैं एडिक्वेट कवरेज। आपका बिजनेस है, स्टॉक आप डिसाइड करोगे ना, पॉलिसी वाला डिसाइड करेगा? जैसे फिर पॉलिसी वाला डिसाइड करेगा। आपको इंश्योरेंस पॉलिसी लेना है 2 लाख का कि 6 लाख का, आप बोलोगे ना, इंश्योरेंस वाला बोलेगा? इंश्योरेंस वाला कब बोलता है? जब आप गए सरेंडर, बोले हमको कुछ समझ में नहीं आता है, इसको स्टॉक बोलते हैं, अच्छा ये भी नहीं मालूम है हमको। एकदम सरेंडर पार्टी, उसमें एजेंट आपको हेल्प करेगा। अदरवाइज हु हैज टू टेक? होल्डर, पॉलिसी होल्डर, वो बोलेगा मेरा 8 लाख का स्टॉक का पॉलिसी कर दो। क्लियर? अगेन, तो ये अदर वाला हो गया, कितना का हम लोग को पॉलिसी चाहिए। क्लियर? और ये है जब इवेंट होता है, आग लग गया, गुड्स डिस्ट्रॉयड, तब रोल ऑफ क्या आता है। लॉस ऑफ स्टॉक का मतलब फायर ऑकर्ड, गुड्स डिस्ट्रॉयड बाय फायर, गुड्स डिस्ट्रॉयड बाय फायर, गुड्स डिस्ट्रॉयड बाय फायर, तो फिर निकालना पड़ेगा कितना का लॉस हुआ, कितना का पॉलिसी है, कितना क्लेम होगा। ठीक है, व्हाट इज लॉस ऑफ प्रॉफिट? फ्यूचर प्रॉफिट का इंश्योरेंस हो सकता है? बोला इस साल 50 लाख प्रॉफिट होना चाहिए, इसका इंश्योरेंस कर दो, नहीं होगा तो हमको दे देना, ऐसा पॉलिसी होता है? आंसर है नहीं। तो फिर ये क्या है? योर बिजनेस रनिंग, फायर ऑकर्ड, बिजनेस क्लोज्ड फॉर 2-3 मंथ्स पॉसिबल या डिस्टर्ब्ड, सो एक्सपेक्टेड प्रॉफिट में थोड़ा कम हो जाएगा। यस, दैट इज द कवरेज ऑफ लॉस ऑफ प्रॉफिट। आपका बिजनेस नहीं चल रहा है, बोले इंश्योरेंस करा लेते हैं, इसका इंश्योरेंस नहीं होता है। आपका बिजनेस चल रहा है, जैसा भी चल रहा है, फायर हुआ, 2-3 महीना डिस्टर्ब हो गया, आपका प्रॉफिट कम हो गया, वो प्रॉफिट देगा वो पॉलिसी होने से। ओके, तो जब फायर होता है तो 2 चीज होता है, एक एग्जिस्टिंग गया डिस्ट्रॉयड, क्या क्या जा सकता है? स्टॉक जा सकता है, लैंड तो जाएगा नहीं, बिल्डिंग जा सकता है, फर्नीचर जा सकता है, मशीन एटसेट्रा, ये सब डिस्ट्रॉय हो सकता है। पॉलिसी होगा, ये सब का भी आपको मिल जाएगा। ये दोनों अलग से है, क्यों? बिकॉज मेन इज दिस, मेन होता है स्टॉक इंश्योरेंस, मेन होता है प्रॉफिट इंश्योरेंस। अब जितना भी बैंक लोन ये सब होता है, सीसी फैसिलिटीज वगैरह, क्या करता है वो लोग? स्टॉक का इंश्योरेंस, स्टॉक इंश्योरेंस। अब बैंक में लेने गए लोन, मेरे में पास 50 लाख का सामान है, तो बोला ठीक है इसका इंश्योरेंस करा लो, गट इट, दे डू द इंश्योरेंस।
ठीक है. सो लॉस ऑफ स्टॉक, लॉस ऑफ प्रॉफिट एंड अदर्स. पैसा कैसे मिलेगा? आप प्रीमियम देते हो, किसको देते हो? इंश्योरेंस कंपनी को. तो जब क्लेम होगा तो उसी से बोलेंगे ना, आग लग गया, स्टॉक डिस्ट्रॉयड हो गया, प्रूफ रहना चाहिए. क्लेम सबमिट करेंगे, क्लेम उसके बाद वो लोग अपना असेस करेगा. ठीक है, आप जैसे ही क्लेम सबमिट कर दोगे ना, तो फिर वो लोग का ड्यूटी है. जब आप पॉलिसी करोगे तो आपके पास एक डॉक्यूमेंट आएगा, आग लगने से क्या करना होगा. जैसे गाड़ी का इंश्योरेंस होता है, तो गाड़ी धक्का लगा तो आप क्या करोगे? इंश्योरेंस को बोले भाई धक्का लग गया है, बोला आप गैरेज में ले आओ, मेरा आदमी जाएगा हम लोग का, वहाँ पे आप सबमिट करो. वो लोग आएगा, फोटो वोटो खींचेगा, बोलेगा ठीक है इतना का क्लेम आपको मिलेगा. आप बोलोगे पूरा दो, वो लोग बोलेगा पूरा नहीं आधा मिलेगा. ठीक है. अब ये हम लोग का इंडिया का प्रॉब्लम है, इंश्योरेंस का प्रॉब्लम नहीं है. आधा क्यों बोलता है? ऐसा होता है. ऐसा अगर ऐसा सिस्टम कर दे पॉलिसी में कि इंश्योरेंस वाला को कोई स्कोप नहीं है, जितना गैरेज वाला बिल बनाएगा उसको देना पड़ेगा. आप गैरेज वाला से लड़ाई करो कि 1.5 लाख का बिल क्यों बनाया, 60,000 का बनाओ. ठीक है. लेकिन ये सब क्या होता है, इंडिया है, गवर्नमेंट भी डायरेक्ट इनडायरेक्ट इन्वॉल्व्ड है. क्या समझे? गवर्नमेंट इज ऑल्सो इन्वॉल्व्ड. क्या समझे ना? प्रीमियम जो मिलता है, एवरीवन कंपलसरी इंश्योरेंस. यस, कंपलसरी इंश्योरेंस. पैसा कहाँ जा रहा है? सब पीछे में कौन है? ये LIC है, GIC है, इसके पूरा डिटेल में जाओ, पीछे में नजर आएगा गवर्नमेंट है. कौन है? समझ गए? तो गवर्नमेंट है तो वो लोग परमिशन दे देता है. समझ गए? अगेन, गवर्नमेंट है का मतलब क्या है? उसके शेयर होल्डिंग पैटर्न में जब आप जाओगे ना, तो देखोगे गवर्नमेंट है. क्लियर? वापस. सो लॉस ऑफ स्टॉक, लॉस ऑफ प्रॉफिट. सो लॉस ऑफ स्टॉक में फायर ऑकर्ड, स्टॉक डिस्ट्रॉयड. लॉस ऑफ प्रॉफिट में डिस्टर्बेंस, फायर ऑकर्ड के बाद में भी 2-3 महीना डिस्टर्ब रहा, उसका भी क्लेम होता है. दैट इज लॉस ऑफ प्रॉफिट. ठीक है. फर्स्ट वी आर इन लॉस ऑफ प्रॉफिट. ठीक है. स्टॉक में तो सिंपल है, आग लगा कितना का स्टॉक था, ये थोड़ा टेक्निकल है. ठीक है. तो वी आर इन दिस वन. सो लॉस ऑफ प्रॉफिट. सो वेन एवर देयर इज लॉस ऑफ प्रॉफिट, राइट डाउन क्या क्या चीज हम लोग को निकालना पड़ेगा, क्या क्या स्टेप्स है. फर्स्ट, रेलेवेंट पीरियड. टू, शॉर्ट सेल्स.
3 GP percentage, 4 loss of profit, 5 allowance for increase in working expenses, 6 statement of claim, 7 average clause. इस टॉपिक का आइडिया है पहले से? नो आइडिया, मैंने आइडिया नहीं है, अच्छा बात है, रहने से उल्टा सीधा रहता है थोड़ा, ठीक है? सो व्हेन एवर क्वेश्चन इज ऑन लॉस ऑफ प्रॉफिट, कितना चीज याद रखना है ध्यान में? 7 आइटम्स, ठीक है? दीज 7 इफ कंसेप्चुअली क्लियर यू विल नॉट फेस एनी प्रॉब्लम, बट प्रैक्टिस रिक्वायर्ड. वेन एवर यू सॉल्व क्वेश्चन यू हैव टू अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम, मतलब क्वेश्चन को अच्छा से पढ़ना होगा, ठीक है ना? मैंने ये हैबिट को आप डेवलप कर लो. किसी क्वेश्चन का आंसर देना है, पहले क्वेश्चन को अच्छा से समझना है. ये हैबिट डेवलप हो गया ना आपका, 80% प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, समझ गए? मैंने ये डेवलप कर लो, बस आप देखो फिर, ठीक है ना? आप इधर एग्जाम दिए, उधर इंस्टीट्यूट घर में रिजल्ट भेज देगा, और हम आपको एकदम टू द पॉइंट बोल दिए, ठीक है? सो लॉस ऑफ प्रॉफिट मतलब आज फायर लगा, आज से बिजनेस डिस्टर्ब हो गया, 3 महीना, 4 महीना, 2 महीना, 5 महीना हो सकता है, अगर वो पॉलिसी में कवर्ड है उसका क्लेम मिलेगा. हाउ टू कैलकुलेट, व्हाट आई एम डूइंग कंसिडरिंग वन एग्जाम्पल, ऑल एजम्पशन बेस्ड डिस्कशन में, मैंने ये डेटा सब आप लोग से ही लेंगे और सॉल्व करेंगे, ठीक है? डिटेल में. सो राइट डाउन, ये एक इलस्ट्रेशन टाइप है, मैंने सॉल्यूशन एक्सप्लेनेशन, ठीक है? सो बेटर वी राइट डाउन इलस्ट्रेशन, ठीक है? और इलस्ट्रेशन से भी बेटर रहेगा एक्सप्लेनेशन, ठीक है ना? व्हेनेवर वी सॉल्व प्रॉब्लम फर्स्ट वी फाइंड आउट डिस्टर्ब्ड पीरियड, डिस्टर्ब्ड पीरियड. और लिखेंगे हम लोग इंडेमनिटी पीरियड, डिस्टर्ब्ड पीरियड, इंडेमनिटी पीरियड. Suppose fire occurred on 1st July Chalo.
1 जुलाई 2017 ले लेते हैं, ठीक है। एंड डिस्टर्ब्ड फॉर 3 मंथ्स कर देते हैं, कैलकुलेशन सिंप्लिसिटी। तो थ्री मंथ्स एंड इंडेमनिटी पीरियड इज, मतलब किस पीरियड का आप इंश्योरेंस लिए। सपोज हम लोग पूरे साल भर का ही इंश्योरेंस ले लिए हैं, फुल ईयर का, पॉसिबल। मतलब 1/4 2017 टू 31 मार्च 2018, सो डिस्टर्ब्ड पीरियड इज फुल्ली कवर्ड और नो? आंसर इज यस, डिस्टर्ब्ड पीरियड इज फुल्ली कवर्ड। क्लेम कितना महीना का मिलेगा, कोई डाउट? सो राइट डाउन रेलेवेंट पीरियड, थ्री मंथ्स। फायर किस डेट को लगा? 1/7। हम लोग किस में हैं? लॉस ऑफ प्रॉफिट। हम लोग किस में हैं? लॉस ऑफ प्रॉफिट, ठीक है। सो वी हैव रिटन स्टेप्स, हाउ मेनी स्टेप्स? 7 स्टेप, 1 हो गया। सो रेलेवेंट पीरियड क्या है? जिस पीरियड का क्लेम कंप्यूट करेंगे, जिस पीरियड का क्लेम कंप्यूट करेंगे। ऐसा सोचो ये 3 महीना का, और ये हम लोग सिर्फ 2 महीना का पॉलिसी लिए हैं, 3 महीना मिलेगा? 2 महीना, तो फिर आपका डिस्टर्ब्ड पीरियड बोल रहे हैं खत्म हो गया। सो रेलेवेंट पीरियड मींस पीरियड फॉर विच वी कैन क्लेम कंप्यूटेशन, वी कैन क्लेम, जिसके लिए कैलकुलेट करेंगे, जो मिलेगा वही रेलेवेंट पीरियड है। क्लियर? सो 1/2 में क्या निकालेंगे? शॉर्ट सेल्स, राइट डाउन। सो हैविंग ऑल द 7 स्टेप्स कंसेप्ट क्लियर, तो आपको 1-2 प्रॉब्लम नहीं सॉल्व करना है, जो भी प्रॉब्लम आए सब बन जाए। किसी प्रॉब्लम में 3 महीना रहेगा, किसी में 4 महीना रहेगा, किसी में ये 3 महीना रहेगा, किसी में ये 7 रहेगा, कभी डेट का प्रॉब्लम आएगा, कॉमन मिलेगा ना आपको। आप इंश्योरेंस किए जनवरी का और आग लगा फरवरी में, मिलेगा? तो हम लोग को बोलना होगा पॉलिसी में कवर्ड नहीं है, नहीं होगा। कार का एक्सीडेंट किए, बोले कल ही लैप्स हुआ था, धक्का लगा, निकाले, बोले क्लेम करेंगे, देखे डेट खत्म हो गया है, मिलेगा? नहीं मिलेगा। अब है एग्जाम में क्वेश्चन आ गया, बोला नहीं, इंडेमनिटी पीरियड ही नहीं दिया हुआ है, खाली डिस्टर्ब्ड है, तो सॉल्यूशन करेंगे ना, छोड़ के घर आ जाएंगे, वहां बोलेंगे मान लिए, एजम्पशन है कि पॉलिसी है, ठीक है ना। कुछ माननी नहीं है, पॉलिसी है, बस इतना ही मानेंगे, डिस्टर्ब दिया है, इंडेमनिटी नहीं दिया है, कवर्ड है बस। अब जहां 12 लिखोगे तो फिर डिस्प्यूट आएगा, 6 क्यों नहीं, हाँ नहीं करके खत्म, ठीक है। इसमें हम लोग 12 लिए हैं, जितना भी प्रॉब्लम बनाओगे तो कहीं 3 महीना, कहीं 5 महीना, कहीं 6 महीना, यही सब मिलेगा। प्रैक्टिकल लाइफ क्या है, हर साल इंश्योरेंस होता है, साल का इंश्योरेंस होता है, ठीक है।
शॉर्ट सेल्स, ध्यान से, आपका सेल हर महीना लाख रुपया है, तो साल में कितना हुआ? 3 महीना डिस्टर्ब्ड हुआ। अगर इस समय सेल, माने अगर डिस्टर्ब नहीं होता तो कितना सेल होता इस पीरियड में? 3 लाख। आपका सेल हुआ सिर्फ 70,000 रुपया। कितना सेल नहीं हुआ? 2,30,000 शॉर्ट हो गया। इसी का नाम है शॉर्ट सेल्स, इसी का नाम है आपका सेल कितना शॉर्ट हुआ। ठीक है, अगर सेल कम होगा तो प्रॉफिट कम होगा, जो प्रॉफिट है वो हम लोग क्लेम करेंगे। फिर से अगर हम लोग बोले लाख रुपया महीना, तो 12 महीने में तो 12 ही लाख होता है। अगर ऐसा बोले सीजन में ज़्यादा होता है, ऑफ सीजन में कम होता है, जनवरी में ज़्यादा होता है, फरवरी में कम होता है, फिर मार्च में ज़्यादा होता है, अप्रैल में फिर कम हो जाता है, तो जैसा बोलेगा वैसा करेंगे। बोला हर साल हम लोग का सेल 10% बढ़ रहा है, बढ़ाएंगे कि नहीं? बढ़ाएंगे। प्रैक्टिकल लाइफ में बोलेगा दिखाओ बढ़ रहा है, तो बैलेंस शीट लाओ, पीएल लाओ, चेक करेंगे बढ़ रहा है कि नहीं। पता चला बढ़ रहा है तो ठीक है, अच्छा बात है, बढ़ रहा है तो अच्छा बात है। क्लियर? अगेन, सो शॉर्ट सेल्स 2,30,000 नहीं, लैंग्वेज पहले राइट डाउन। सेल्स ऑफ द रेलेवेंट पीरियड ऑफ द लास्ट अकाउंटिंग ईयर, सेल्स ऑफ द रेलेवेंट पीरियड ऑफ द लास्ट अकाउंटिंग ईयर। तो हम लोग जैसा एजम्पशन लिए 3 लाख, लिख दे 3 लाख, ठीक है। तो रेलेवेंट पीरियड क्या है? यहां डिस्टर्ब पीरियड 3 महीना, दूसरे प्रॉब्लम में दूसरा भी हो सकता है, पॉलिसी 2 महीना का है तो फिर 2 ही महीना लेंगे और चेक कर लेंगे ये पीरियड इसके अंदर में है कि नहीं। नाउ सपोज हम लोग का सेल बढ़ रहा है तो हम लोग एडजस्ट कर सकते हैं। सो प्लस माइनस, एडजस्टमेंट फॉर ट्रेंड चेंज, से 10% अपवर्ड, 10% अपवर्ड कितना हो गया? 3,30,000 लेस, लेस सेल्स ड्यूरिंग द रेलेवेंट पीरियड 70,000, यही है ना? सो शॉर्ट सेल्स हाउ मच? 2,00,000 क्लियर। अब ये जो सेल है इसमें भी दो तरह का हो सकता है। मान लो फायर यहां हुआ तो इस जगह पर कितना सेल हुआ फायर के बाद, मैंने डिस्टर्ब करके जैसे तैसे कुछ बेचे, और हो सकता है आप अगल बगल कोई जगह भाड़ा में लिए टेम्पररी काम करने के लिए, फिर काम करके
छोड़ दिए, पॉसिबल? ओके एवरीवन, तो इसको क्या बोलेंगे? अदर प्रीमिसेस, खर्चा लगेगा, कुछ भाड़ा लेगा दूसरा जगह का, वो खर्च क्लेम होता है, इंश्योरेंस वाला देगा बगल का जगह का भाड़ा देगा? आंसर है कैसे देगा, क्या होता है अभी करेंगे। आउट ऑफ सेवन हाउ मेनी पॉइंट्स ओवर, थर्ड क्या है? जीपी परसेंटेज, राइट डाउन। इसका फॉर्मूला लिखिए, एनओपी प्लस आईएससी ऑफ द लास्ट अकाउंटिंग ईयर बाय सेल्स ऑफ द लास्ट अकाउंटिंग ईयर इनटू 100। ठीक है, से हम लोग का लास्ट ईयर सेल 12 लाख, एनओपी हाउ मच, नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट एक अंदाज लेते हैं, 2,50,000 ले ले, आईएससी, आईएससी मींस इंश्योर्ड स्टैंडिंग चार्जेस, आईएससी मींस इंश्योर्ड स्टैंडिंग चार्जेस, स्टैंडिंग चार्जेस मींस फिक्स्ड चार्जेस, फिक्स्ड जैसे सैलरी फिक्स्ड है, डेप्रिसिएशन फिक्स्ड है या नहीं है, मशीन आप यूज करो नहीं करो डेप्रिसिएशन होगा कि नहीं, फिक्स्ड हुआ, भाड़ा फिक्स्ड है या नहीं, फिक्स्ड है, प्लस सपोज ये सब हम लोग का 90,000 है इंश्योर्ड और लास्ट ईयर का सेल 12 लाख, कम्स टू 28.33। फिर कैलकुलेट करो, देखो बदल गया ना। अच्छा इसको एक काम करो, थोड़ा 1,10,000 कर लो, ठीक है, मेक इट 1,10,000। कैलकुलेशन सिंप्लिसिटी, 30%, ठीक है। फोर्थ, लॉस ऑफ प्रॉफिट, इसका फॉर्मूला है शॉर्ट सेल्स इनटू जीपी परसेंटेज, शॉर्ट सेल्स इनटू जीपी परसेंटेज, हाउ मच शॉर्ट सेल्स, 2,60,000 इनटू 30%, हाउ मच, 78,000। क्या लग रहा है, टफ लग रहा है ना, ठीक ही है, अभी नहीं सब कुछ ठीक है, आप लोग को हम कितना बार समझाए हैं, मालूम है प्लेन चलाना आसान काम है, नहीं मालूम है तो साइकिल में बैठता है गिर जाता है, कैसे समझे, तो आप अगर ठीक से पढ़ोगे करोगे तो क्यों नहीं मालूम रहेगा, लेकिन बस शॉर्टकट वाला जो मारते हो बस उसी में प्रॉब्लम है, बनाना 15 प्रॉब्लम है, बनाए 4 प्रॉब्लम, बोले सीख गए। जहां पर साइलेंट है हम लोग अपने से एजम्पशन ले रहे हैं वो क्वेश्चन में दिया रहेगा, क्वेश्चन से आंसर आएगा ना,
नहीं दिया है तो क्या है, सब ऐसे ही हवा में चलेगा, फिर सबका आंसर स्पेशल हो जाएगा ना। ऐसा क्वेश्चन मिलता है जिसमें क्वेश्चन ही नहीं, बोला आंसर लिखो? ऐसा नहीं है ना। ठीक है, तो 7 पॉइंट्स में कितना हो गया, 4। लिखिए फिफ्थ, क्या लिखा है फिफ्थ में? अलाउंस फॉर इंक्रीज्ड वर्किंग एक्सपेंसेस, अलाउंस फॉर इंक्रीज्ड वर्किंग एक्सपेंसेस। इसका सिस्टम है लिस्ट ऑफ ए इंक्रीज्ड वर्किंग एक्सपेंसेस ऑफ द रेलेवेंट पीरियड इनटू जीपी ऑन एएटी बाय जीपी ऑन एएटी प्लस यूएससी। जीपी ऑन एएटी प्लस यूएससी, ठीक है। एक तो ये होगा और सेकंड बी सेल्स जनरेटेड बाय सच का मतलब है इंक्रीज्ड वर्किंग एक्सपेंसेस, ये वाला इंक्रीज्ड वर्किंग एक्सपेंसेस, सेल्स जनरेटेड बाय सच इंक्रीज्ड वर्किंग एक्सपेंसेस इनटू जीपी परसेंटेज। सो सच एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस मतलब इंक्रीज्ड वर्किंग एक्सपेंसेस इनटू जीपी परसेंटेज। अब देखिए डिस्टरबेंस हाउ मेनी मंथ्स, रेलेवेंट पीरियड 3 मंथ्स। सपोज हम लोग अलग से कोई जगह नहीं लिए, कोई खर्चा लगा एक्स्ट्रा, लेकिन हम लोग अलग से एक जगह लिए जो 1000 पर मंथ भाड़ा मांगा, 3 महीना का कितना होगा? देखिए 3000 इंटू 3 1000 इंटू जीपी ऑन एटी, जीपी है हम लोग के पास, नया वर्ड आया हिंट, 100 में से 90 लड़का गलती यही करता है स्टूडेंट्स, कहां पर? एएटी। आप लोग ध्यान से फिर रिवीजन में ध्यान रखना होगा, नहीं तो स्लिप हो जाएगा। लिखिए टी इक्वल टू टर्नओवर, एटी इक्वल टू एनुअल टर्नओवर, ठीक है, एंड एनुअल टर्नओवर इज इक्वल टू 12 मंथ्स सेल जस्ट बिफोर द डेट ऑफ फायर और गुड्स डिस्ट्रॉयड इवेंट हैपेंड, ठीक है।
अब ये नहीं है कि फायर ही लगना चाहिए, हो सकता है अर्थक्वेक आ जाए, पॉसिबल फिर से आप जब पॉलिसी लेते हो तो उसका कवरेज बोलता है क्या क्या कवर है। नेचुरल कुछ भी हो सकता है। अब आग कवर है, रात में जाते समय बोले आग लगा के घर चलते हैं, मिलेगा? अब कुछ जगह पर डाउट कंफ्यूजन होता है, लेकिन अर्थक्वेक आपके हाथ में है, बोले आज अर्थक्वेक ले आते हैं, ऐसा होगा? तो वहाँ पर डाउट कंफ्यूजन नहीं है। मैंने ये नहीं है कि CBI आपके पीछे पड़ा हुआ है, कहाँ से अर्थक्वेक आया, देखो पता करो, तो आदमी तो नहीं लगा हुआ है इसके पीछे, लेकिन आग वाला में बोल सकता है पता करो। अकेले घर गया ना और कोई था साथ में। तो ये सब इसका पार्ट है। क्या ठीक ना? सो 12 मंथ सेल जस्ट बिफोर द डेट ऑफ, तब 12 मंथ सेल जस्ट बिफोर द डेट ऑफ फायर और सेल्स ऑफ द लास्ट अकाउंटिंग ईयर, दोनों सेम चीज है या अलग अलग है? ये वाला ईयर एंडिंग दिसंबर हो सकता है, मार्च हो सकता है, और ये जिस दिन आग लगा, आज आग लगा, तो आज से 12 महीना पहले, ठीक है? ध्यान से AAT एडजस्टेड एनुअल टर्नओवर, AT प्लस माइनस ट्रेंड चेंज, AT प्लस माइनस ट्रेंड चेंज, ठीक है? नाउ अब हम लोग जस्ट बिफोर द डेट ऑफ फायर, पिछला ईयर एंडिंग का सेल था 12 लाख, ठीक है? हम लोग क्या कर रहे हैं इसको, चलो 13 लाख बना ले, ट्रेंड कितना लिए हैं, 10%, सो प्लस 10% ऑफ 13 लाख, हाउ मच? फोर्टीन लाख GP ऑन AT, सो 14,30,000 इंटू हाउ मच, 4,29,000। यहां लिखिए 4,29,000 बाई 4,29,000 प्लस, ISC means insured standing charges, USC means uninsured standing charges. Uninsured, तो हम लोग 1,10,000 का इंश्योरेंस लिए थे, ऐसा भी हो सकता है हम लोग का इंश्योरेंस का टोटल था 1,25,000, हम लोग सिर्फ 1,10,000 का लिए, 15 का नहीं लिए, तो 15 यहां आ जाएगा, ठीक है? नाउ हाउ मच कमिंग, चलो इसको 2899 ही कर दो, चलो ठीक है, ठीक है 2899 सेल्स जनरेटेड बाय सच एक्सपेंसेस, ये 70,000 है, ये 70,000 हम लोग दूसरे प्रीमिसेस से किए भाड़ा देके, ऐसा भी हो सकता है दूसरे जगह से 45,000 का सेल हुआ और इसी जगह से 25 का सेल हुआ, मतलब
25 plus 45, 45 is other premises, possible, हो सकता है ना, तब यहां पर कितना आएगा 45 इंटू 30% रुपीज 13,500। दोनों में कम कौन सा है, 28, तो दोनों में जो कम है वो आपको मिलेगा। आउट ऑफ 7 पॉइंट्स हाउ मेनी पॉइंट्स ऑलरेडी ओवर, 6 लिखिए। अनइंश्योर्ड स्टैंडिंग चार्जेस, आप जब पॉलिसी ले रहे थे तो लेना था आपको फिक्स्ड एक्सपेंसेस 1,25,000 का, तो आप प्रीमियम बचाने के चक्कर में बोले 1,10,000 का करो ना, बहुत है, तो छोड़ दिए कितना 15, जो नहीं लिए वो यहां आ गया, यही है, एकदम प्रैक्टिकल वे से समझना है, पेपर ही प्रैक्टिकल है, अकाउंट्स क्या है पूरा प्रैक्टिकल है, ठीक है। सिक्स्थ स्टेटमेंट ऑफ क्लेम, लॉस ऑफ प्रॉफिट हाउ मच 78,000, अलाउंस फॉर इंक्रीज वर्किंग एक्सपेंसेस, ये वाला दोनों में जो कम है हाउ मच 2899, सो 80899 लेस सेविंग इन स्टैंडिंग चार्जेस, सेविंग इन स्टैंडिंग चार्जेस, ये क्या होता है, ठीक है। अगर आपका फिक्स्ड एक्सपेंस में कोई सेविंग हो गया है, बच गया, उसका क्लेम मिलेगा नहीं। मान लो ऐसा हुआ, एक स्टाफ काम करने वाला, आग लग गया, बोल सकता है मालिक तो डूब गया, हम रह के क्या करेगा, चलो पॉसिबल, एकदम प्रैक्टिकल वाला आप लोग को बोल रहे हैं, छोड़ के काम चला गया, उसको आप सपोज 1200 रुपया करके देते हो, तीन महीना में कितना सेव हुआ, 3600, लिख लो 1200 इंटू 3, 3000 सेविंग हो गया, कितना हुआ 299, आप क्लेम कितना करोगे 77,299, स्टेटमेंट ऑफ क्लेम। अब इसके अंदर में है, ये क्लेम आपको कब मिलेगा, अगर आपका पूरा कवरेज है, पूरा कवरेज, अब है पूरा कवरेज किसको बोलते हैं, कोई बोला कि चलो इसके अंदर में आप बोलो कितना का क्लेम होने से हम लोग को पूरा पैसा मिलेगा, आंसर क्या है, कितना रुपया का पॉलिसी होना चाहिए, आंसर है यहां रॉन्ग, दिस वन कौन सा
अगर आप 4,29,000 का पॉलिसी लिए थे तब माने उतना का होने से आपको पूरा क्लेम मिलेगा, लेकिन आप इससे कम लिए थे तो आपको क्लेम कम मिलेगा। एवरेज क्लॉज लिखिए, वर्ड है एवरेज क्लॉज, एप्लीकेबल सातवां नंबर, एप्लीकेबल व्हेन पॉलिसी वैल्यू इज लेस देन जीपी ऑन एटी। ठीक है, सो क्लेम कंप्यूटेड फिगर और या कंप्यूटेड क्लेम इनटू पॉलिसी वैल्यू बाई जीपी ऑन एटी। सो 77299 77, ये मालूम है हम लोग को जीपी ऑन एटी 4,29,000। यस, कितना का पॉलिसी लिए, सपोज 3,00,000 का लिए हम लोग, हाउ मच पॉलिसी टेकन, सो हाउ मच इट बिकम्स, यही आपका आंसर हो गया। दिस बिकम्स योर आंसर। अब इसमें कोई डाउट कंफ्यूजन है आप लोग पूछो एक बार। नेट ऑपरेटिंग प्रॉफिट, हाँ, आज आग लगा, आज से 12 महीना पहले, सपोज 1 December 2017 को आग लगा, तो 1 December 2016 से लेके 30th November 2017 जिस दिन आग लगा उसके पहले का 12 महीना, क्या चीज, एग्रीमेंट 1 महीना करो, 15 दिन करो, 9 महीना, 6 महीना, जो करना है करो, एनुअल टर्नओवर, एनुअल मतलब क्या होता है 12 महीना। अब ठीक है, ट्रेंड चेंज कैसे निकालते हैं, जिस महीना में आग लगा, जिस महीना में डिस्टर्ब हुआ उसके जस्ट पहले का, 1 महीना का सेल हो सकता है, 2 महीना का हो सकता है, 3 महीना का, जो भी प्रॉब्लम में दे देगा, वट एवर गिवन इन द प्रॉब्लम, दो टर्म दो पीरियड का कंपेयर करके निकाल देंगे हम लोग। ठीक है, और देखो कोई डाउट कंफ्यूजन, फिर सब फिर बोलो, इसका मतलब इतना अपना लॉस हुआ, लेकिन चूंकि हम लोग पूरा कवरेज नहीं लिए थे इसलिए वो लोग पूरा पैसा नहीं देगा, वो लोग सिर्फ 54055, तो आप प्रीमियम नहीं दिए तो लॉस आपको शेयर करना होगा ना, तो जस्ट लाइक प्रोपोर्शनेट वर्ड आता है इसमें। ठीक है, राइट डाउन टास्क,
टास्क आप लोग को ट्राई करना है, राइट रॉन्ग जो हो. 3 4 5 6 ठीक है. आप इंटरेस्टिंग क्या देखोगे, हम सेम फॉर्मेट लिखेंगे सब बन जाएगा, समझ गए. फॉर्मेट आपको याद रहना चाहिए. याद कैसे रहेगा, मालूम है, समझ गए, याद भी रहेगा, लैंग्वेज भी ठीक हो जाएगा. ओके, सो 3 4 5 एंड ऑल 4 इन टास्क.